हेलो दोस्तों, रामौषधि आयुर्वेदा में आपका स्वागत है। तुलसी अर्क तुलसी के रस को कहा जाता है, जो कि तुलसी की पत्तियों व उसके पौधे से प्राप्त होता है। इसमें तमाम तरह के औषधीय गुण मौजूद होते हैं। तुलसी का अर्क रोग प्रतिरोधक शक्ति को बेहतर करने में, खून में शुगर के स्तर को संतुलित रखने में तो सहायक होता ही है। इसके साथ ही इसमें एंटीपायरेटिक, बुखार कम करने वाला, एंटी कैंसर, एंटी फंगल गुण भी मौजूद हैं। रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए तुलसी का अर्क लाभकारी माना जा सकता है। दरअसल इसमें इम्यूनोमॉड्यूलेटरी गुण मौजूद होते हैं, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता की कार्यप्रणाली को बेहतर बनाने में मददगार हो सकता है। आज के इस व्यस्त जिंदगी में तनाव की समस्या सामान्य हो चुकी है। ऐसे में तनाव को कुछ हद तक कम करने के लिए तुलसी की चाय को डाइट में शामिल किया जा सकता है। दरअसल तुलसी में तनाव कम करने वाला गुण है। तुलसी में एंटी स्ट्रेस गुण हैं, जो तनाव से बचाव करने में सहायक हो सकता है। ब्लड शुगर को नियंत्रित करने के लिए तुलसी का अर्क लाभकारी हो सकता है। दरअसल इसमें एंटी डायबिटिक गुण मौजूद होता है, जो बढ़े हुए ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित करने में सहायक हो सकता है। कैंसर एक गंभीर बीमारी है, जिसका एकमात्र उपाय डॉक्टरी इलाज ही है। हालांकि कैंसर से बचाव कुछ हद तक संभव है। ऐसे में तुलसी को अपने रूटीन में शामिल करके कैंसर के जोखिम को कुछ हद तक कम कर सकते हैं। दरअसल तुलसी या तुलसी के अर्क में एंटी कैंसर गुण मौजूद होते हैं, जो कैंसर के जोखिम को कुछ हद तक कम कर सकते हैं। इसके साथ ही यह शरीर को डिटॉक्सिफाई करके कैंसर का कारण बनने वाले तत्वों को निकालने में सहायक हो सकता है। तुलसी का अर्क सूजन की समस्या से बचाव के लिए उपयोगी हो सकता है। इससे जुड़ी जानकारी में इस बात का जिक्र मिलता है कि तुलसी के अर्क में मौजूद अर्सोलिक एसिड एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण प्रदर्शित कर सकता है। इसमें मौजूद यह गुण दिल को स्वस्थ रखकर हृदय से जुड़ी समस्याओं से बचाव में प्रभावकारी हो सकता है। इसके अलावा तनाव से होने वाले हृदय रोग से बचाने में भी तुलसी का अर्क फायदेमंद हो सकता है। तुलसी के अर्क का फायदा वजन कम करने में उठाया जा सकता है। एनसीबीआई की वेबसाइट पर प्रकाशित एक शोध में मोटापे से ग्रस्त जानवरों को 8 हफ्तों तक तुलसी युक्त सप्लीमेंट का सेवन कराया, जिसके बाद उनके वजन में बदलाव देखा गया है। पेट से जुड़ी कई समस्याओं के लिए तुलसी का अर्क लाभकारी हो सकता है। तुलसी का सेवन पाचन स्वास्थ्य को बेहतर करने और पेट दर्द की समस्या में लाभकारी हो सकता है। साथ ही अपच की समस्या में भी तुलसी या तुलसी के अर्क का सेवन उपयोगी हो सकता है। त्वचा संबंधी समस्याओं से कुछ हद तक छुटकारा दिलाने के लिए तुलसी के अर्क का इस्तेमाल करना फायदेमंद माना जा सकता है। इसके अर्क में एंटीऑक्सीडेंट प्रभाव पाया जाता है। इसमें यूजेनॉल और ल्यूटेओलिन नामक तत्व होते हैं, जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करने के साथ त्वचा से जुड़ी समस्याओं में राहत प्रदान कर सकता है। धन्यवाद।